Good morning, children. How are you? This is your SST class. Children, yesterday I have told you about the middle class people, ki how the middle class people came in the society, in the French society. So firstly, I revised yesterday things. I have told you that in the 18th century witnessed that some middle class people came in the French society. Middle class people means those who belong to the businessman, merchants, etc. And they have collected their money from the silk trade and wool trade and overseas trade, जो उन्होंने समुद्र के रास्ते से किया था. From there they got the money. So, so that they were some prosperous in the society and they were educated also. So these were the social groups, those who came in the French society. And they were also belong to the third estate. वो भी belong करते थे कौन से state को? Third estate को. And they earn their wealth through an expanding overseas trade, etc. And then some teachers, professionals, lawyers, doctors, they also came in this society, in the third estate, in the middle class people, and some administrative people also. So they were came in that society. So they also started the idea, they have said ki that it should not be ki only the one state give the tax and other first and second state will get the privilege. Wo uske against mein the, wo ye sab nahi chahte the. Even they were educated and they were prosperous, they were wealthy people, but they did not want this type of thing in the society. They were inspired by the ideas of different people. जो मिडिल क्लास पीपल थे वो कुछ लोगों के आइडियाज से इंस्पायर्ड भी थे. सम फिलोसोफर्स लाइक दैट जॉन रॉक, मॉन्टेस्क्यू एंड रोसयू, इनके आइडियाज. तो आई हैव टोल्ड यू दीज थ्री पीपल आइडियाज यस्टरडे. तो अगेन आई विल रिवाइज देयर आइडियाज. द फर्स्ट जॉन लॉक आइडियाज की ही सैड दैट कि जो गवर्नमेंट ट्रीटीज होती हैं, गवर्नमेंट पॉलिसीज जो होती हैं, तो देयर शुड बी कि दैट मोनार्की शुड डू द वर्क अकॉर्डिंग टू दीज पॉलिसीज, नॉट अकॉर्डिंग टू हिज विल. अपने अकॉर्डिंग वो काम ना करे बल्कि सरकार की पॉलिसी के अकॉर्डिंग काम करे, अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन काम करे. तो दैट वॉज द आइडिया ऑफ जॉन रॉक. देन रोसयू आइडिया. तो वट वॉज द रोसयू आइडिया? कि ही कैरीड द आइडिया ऑफ प्रॉस्पर्सिंग द गवर्नमेंट बेस्ड ऑन द सोशल कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द पीपल एंड द रिप्रेजेंटेटिव. रोसयू ने क्या कहा था कि बिटवीन द पीपल एंड रिप्रेजेंटेटिव. रिप्रेजेंटेटिव कौन होते हैं? जो हमारे गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं. तो देयर शुड बी नो गैप बिटवीन देम. पीपल और गवर्नमेंट के बीच में कोई गैप नहीं होना चाहिए. एवरीथिंग शुड बी ट्रांसपेरेंट. रिप्रेजेंटेटिव, व्हाट द रिप्रेजेंटेटिव इज डूइंग, दे शुड डू फॉर द पीपल ओनली. एंड द थर्ड मॉन्टेस्क्यू आइडिया की ही वॉज टेलिंग दैट ही हैज गिवन द आइडिया कि देयर शुड बी थ्री ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट लाइक लेजिस्लेचर्स, एग्जीक्यूटिव्स एंड जुडिशरी सिस्टम. तो अकॉर्डिंग टू दैट हमारी जो सोसाइटी है, जो गवर्नमेंट है, वो उसके द्वारा होनी चाहिए. तो दीज थ्री पीपल हैज़ गिवन देयर आइडियाज एंड देयर आइडियाज वॉज वेरी स्प्रेड इन द सोसाइटी एंड एवरी पर्सन रीड दीज देयर आइडियाज लाउडली इन द सोसाइटी. द पीपल सेड दैट दीज आइडियाज आर वेरी गुड एंड नाइस फॉर देम, उनके लिए अच्छे हैं एंड दैट शुड बी इन द सोसाइटी. तो इस तरह से लोगों में ये एक स्टार्ट हो चुका था, एक आइडिया जो इन तीन लोगों ने दिए कि येस इट देयर शुड बी द फ्रीडम. और दीज आइडिया, ये जो तीन हमारे लोग थे, जॉन रॉक, रोसयू एंड मॉन्टेस्क, दे ब्रॉट द आइडिया फ्रॉम द US. Because they have seen the US Constitution, there were freedom, rights of the people, all the things were there. So they have told ki these type of things should be in the French society also. All the people should be equal and they should get the freedom. Ye inke paas hona chahiye. So now today I will start your new topic, that is the outbreak of the revolution. I will give them this picture also ki the outbreak of the revolution. Abhi tak humne kya padha? What we have studied? We have studied the condition of the French society. हमने अभी तक पढ़ा कि फ्रेंच सोसाइटी की क्या कंडीशन थी. दी कंडीशन वॉज वेरी वर्स्ट. द लुई 16 हैज स्टार्टेड एंड डिवाइडेड द सोसाइटी इंटू थ्री स्टेट्स एंड ओनली द थर्ड स्टेट दोज बिलोंग द पीपल बिलोंग टू द थर्ड स्टेट वर आर्टिसंस, पीजेंट्स, बिजनेसमैन, टीचर्स, लॉयर्स. दे वर बिलोंग टू द थर्ड स्टेट एंड ओनली दे हैड टू गिव द टैक्स टू द किंग. एंड वट वी हैव रीड, और हमने क्या पढ़ा कि सम
philosophers came in the society and they have given their own ideas ki society should be, the people of the society should be equal, freedom should be there, equality should be there, according to constitution the government should do the work. To abhi tak humne ye padha. Ab hum aate hain next topic par, the outbreak of the revolution. To ye sab conditions, ye sab circumstances humne padhe and I have given you the notes also jisme political causes the, economic causes the aur hamare social causes the. तो ये सब कारण थे, ये सब causes, reasons start हो चुके थे French society में, जिसकी वजह से the third estate people started the protest against the king, against Louis XVI. तो आज हमें वही पढ़ना है कि that what is the outbreak of the revolution, क्या outbreak, कब हुआ outbreak, कैसे outbreak हुआ और क्यों हुआ. तो ये हम आज इस टॉपिक में पढ़ेंगे. तो योर फर्स्ट पैराग्राफ ऑफ दैट टॉपिक इज दैट कि लुई 16 हैड टू इंक्रीज द टैक्सेस फॉर द मैनी रीजंस यू हैव लर्न इन द लास्ट टॉपिक्स, जो हमने लास्ट टॉपिक में पढ़ लिए. देयर वर मैनी रीजंस सो दैट लुई 16 स्टार्टेड द इंक्रीजिंग टैक्सेस, क्योंकि उसका ट्रेजर नहीं था उसके पास, इट वॉज एम्प्टी ट्रेजर बिकॉज ऑफ द वॉर, वट एवर इज देयर, देवर लग स्पेंड द ट्रेजर ऑन देयर लग्जरियस लाइफ ऑल्सो. तो ये सब हमने पढ़ा कि क्यों उसने टैक्स इंक्रीज किया. बट डू यू थिंक कि दैट वाई लुई 16 इंक्रीजेज द टैक्सेज एंड ही डिवाइडेड द सोसाइटी इन टू थ्री स्टेट्स, उसने ऐसा क्यों किया, आप क्यों सोचते हो ऐसा. तो ही हैज़ डन ऑल दीज थिंग्स बिकॉज इट वॉज द ट्रेडिशनल थिंग. ट्रेडिशनल मतलब इट वॉज द ट्रेडिशनल, इट मीन्स कि फ्रॉम द एंशियंट टाइम इट वॉज गोइंग ऑन इन द फ्रांस. ये केवल लुई 16 ने ही फर्स्ट टाइम स्टार्ट नहीं किया, बल्कि इट वॉज द ट्रेडिशनल ऑफ द फ्रेंच गवर्नमेंट. ये फ्रेंच गवर्नमेंट का ट्रेडिशन था विच द लुई 16 स्टार्टेड इन हिज टाइम, जो लुई 16 ने अपने टाइम में भी स्टार्ट किया. इट वॉज द ओल्ड रिजाइम. ओल्ड रिजाइम मीन्स द ट्रेडिशनल थिंग, द ट्रेडिशनल रूल एंड रेगुलेशन कि सोसाइटी शुड बी डिवाइडेड इंटू थ्री स्टेट्स और थर्ड स्टेट ओनली हैड टू गिव द टैक्स. तो लुई 16 ऑल्सो डिड दिस बिकॉज ही वॉन्टेड टू इंक्रीज द टैक्स, ही वॉन्टेड टू कम्प्लीट हिज ट्रेजर. तो उसने ये काम फिर अपने उस रूल में किया. ऑन हिज राइन ही हैज डन दीज थिंग. तो डू यू थिंक कि अलोन ही डिड ऑल द थिंग्स, लुई 16 डिड अलोन ऑल दीज थिंग्स? नो, ही हैड नॉट डन अलोन ऑल दीज थिंग. ही हैज कॉल्ड द मीटिंग. उसने क्या किया, एवरी टाइम व्हेन द मोनार्क या किंग वांटेड टू डू एनीथिंग फॉर द पीपल, फॉर द पब्लिक, फॉर द सोसाइटी, तो ऑलवेज द मोनार्की, वेदर लुई 16 हो या फिर कोई और भी मोनार्की हो, दे कॉल्ड अ मीटिंग फॉर हिज जनरल्स, फॉर हिज स्टेट जनरल. स्टेट जनरल मीन्स देयर आज देयर वर सम मिनिस्टर्स इन द असेंबली ऑफ द स्टेट जनरल. उसमें कुछ मिनिस्टर्स होते हैं जो उसको आइडियाज देते हैं, डिस्कशन किया जाता है एंड दे मेक सम पॉलिसी और फिर वो सब कुछ पॉलिसीज बनाते हैं. तो लुई 16 ऑल्सो हैड डन लाइक दैट. ही हैड कॉल्ड द मीटिंग ऑफ द स्टेट जनरल and then they were started a meeting and they have taken the decisions for increasing the taxes and to divide the society. और उन्होंने ये decision लिया कि ठीक है हम society को divide कर देते हैं and the third estate only give the tax. तो that was happened इन द फ्रांस. ये सब होता है, होता था वहाँ पर फ्रांस पर. तो जो इस तरह की लास्ट मीटिंग हुई थी दैट वॉज डन इन 1614 कि एक जनरल स्टेट्स जनरल्स को बुलाया जाता है एंड देन मोनार्की डिस्कस्ड हिज प्रॉब्लम्स, हिज पॉलिसीज विद दैम. तो लास्ट मीटिंग हुई थी हमारी 1614 में, बट अब होनी थी किसके साथ, अब होनी थी लुई 16 के साथ. तो देन इन योर सेकेंड पैराग्राफ ऑन 5 May 1789 लुई 16 कॉल टूगेदर एन असम्बली of the state general to pass the proposal for the new taxes. तो state general की उसने एक meeting बुलाई on 5 May 1789. Again I am repeating the date. On 5 May 1789 Louis 16 called an assembly of the state general for increasing the tax. टैक्स इंक्रीज करने के लिए लुई 16 ने एक मीटिंग बुलाई एंड देन अ रिप्लेंटेड हॉल इन वर्सेल्स वॉज प्रिपेयर टू होस्ट द डेलीगेट्स. और एक हॉल प्रिपेयर किया गया विच वॉज इन द वर्सेल्स. वर्सेल्स वॉज द नेम ऑफ द प्लेस जहाँ पर एक हॉल था और उस हॉल को प्रिपेयर किया जाता था. एवरी मीटिंग हैड डन इन दिस हॉल विच इज़ इन द वर्सेल्स. तो वहाँ उसने उस हॉल में वो मीटिंग बुलाई एंड देन ऑल द डेलीगेट्स केम. तो फर्स्ट
एंड सेकेंड स्टेट सेंट ओनली 300 डेलीगेट्स, मतलब उन्होंने अपने ग्रुप में से केवल 300 डेलीगेट्स को भेजा इन द असेंबली हॉल फ्रॉम द फर्स्ट एंड सेकेंड स्टेट पीपल एंड देन दे हैव सीटेड इन द रोज विच इन देयर फेसेस टू ईच अदर, फेसेस इन रोज फेसिंग ईच अदर ऑफ द टू साइड्स. इट्स मीन्स कि वो एक दूसरे को देख सकते थे, एक इस साइड और एक इस साइड. तो इस साइड फर्स्ट स्टेट एंड दिस साइड सेकेंड स्टेट सिट. एंड वेयर विल बी द थर्ड स्टेट विल सिट? तो थर्ड स्टेट 600 पीपल केम इन द असेंबली. थर्ड स्टेट के 600 पीपल केम इन द असेंबली बट दे डिड नॉट सिट इन द असेंबली हॉल. देयर वर नो सीट फॉर देम बिकॉज दे बिलोंग टू द थर्ड स्टेट. Those who were the poor, peasants, artisans, उसको belong करते थे and no value were there for them. और उनकी कोई value नहीं थी वहाँ पर. तो that's why the third estate 600 people came in the assembly hall and back of the first and second estate they had to stand. उनको खड़ा होना पड़ता था वहाँ पर. But they had 40,000 near about 40,000 letters with them which came from the third estate, those who could not enter in the assembly. Even children, women and the peasants, artisans, laborers, they were not able to come in the assembly hall. They were denied to join the meeting. Unko denied kar diya gaya meeting ko join karne ke liye. To yahan tak aapne kya sikha? Ki that 5th May 1789, Louis XVI is called a meeting of the state general and it was in the hall of Versailles. And in the hall of Versailles, first and second estate 300 representative came and they sit in the hall face to each other. Ek rows mein wo baith jate hain and 600 people came from the third estate, those who were the businessmen and merchants and educated people. And there were no entry for the peasants, for the artisans, for the poor people, women, children, they were not entered in the hall. Matlab they were denied. Unko mana kiya gaya us hall mein aane ke liye. However, their grievances and demand were listed in some 40,000 letters. Jabki jo third state ke log assembly hall mein gaye the, they were having 40,000 letters with them. Kyun? Kyunki unko us sab letters mein unki demand thi jo third state ke logon ke dwara kahi gayi. And the representative had brought with them. Aur unke jo 600 representatives the, they brought these letters with them and they wanted to show these letters in the assembly hall. But what happened? Voting in the state general in the past had been conducted according to the principle that each state had one vote. Ab voting rights start hone the, which was also the traditional rule and regulation. Traditional rule, it means old regime kya tha ki these people only the every jo vote aayega, each vote will come from the each state. It means one state one vote. To first, second, third, तीन स्टेट हैं तो थ्री वोट्स ओनली कम. तो फर्स्ट एंड सेकंड स्टेट तो एक ही व्यक्ति को वोट देंगे, है ना. वोट किसका डिफरेंट हो सकता है? हमारे थर्ड स्टेट का. तो इट मीन्स मेजोरिटी किसकी हो जाएगी? हमारी फर्स्ट और सेकंड स्टेट की. सो दैट हु विल विन? सेम लुई 16 विल विन. एंड देन थर्ड स्टेट का वोट खराब हो जाएगा बिकॉज देयर वर ओनली द वन वोट फ्रॉम ईच स्टेट. वन वोट फॉर फर्स्ट स्टेट, वोट फॉर सेकेंड स्टेट एंड वन वोट फॉर थर्ड स्टेट. तो इट मीन्स कि जो तीन वोट होंगे दैट फर्स्ट और सेकेंड वोट विल गो टू द लुई 16 एंड थर्ड वोट विल नॉट गो. तो इट मीन्स मेजोरिटी यानी ज़्यादा वोट किसकी तरफ हुए? लुई 16 की तरफ हुए. तो ही विल विन. तो इट मीन तो दैट्स वाई द थर्ड स्टेट रिप्रेजेंटेटिव थे हमारे 600, दे हैव डिनाइड टू गिव द वोट. उन्होंने मना किया उस वोट को देने के लिए. और उनकी क्या डिमांड थी? दे हैव वन डिमांड दैट कि ईच पर्सन शुड हैव वन वोट, कि हर एक व्यक्ति का एक वोट होना चाहिए. जैसे हमारे इंडिया की डेमोक्रेटिक कंट्री में है कि एवरी पर्सन, दोज हु बिलोंग टू द 18 ईयर्स ऑफ एज एंड अबव, दे हैव टू गिव द वोट. तो हर व्यक्ति का एक वोट होता है जो 18 साल से ऊपर हो, वेदर वुमेन और मैन, इट डजेंट मैटर. तो दे ऑल्सो द थर्ड स्टेट पीपल डिमांडेड दैट ईच पर्सन शुड हैव द वन वोट. बट देयर डिमांड वॉज नॉट फुलफिल्ड इन द असेंबली. लेकिन उनकी डिमांड उस असेंबली में फुलफिल्ड नहीं हुई. तो वॉट हैपन्ड? The third estate people, without any meeting, without giving any demand, they have
came out from the assembly hall. वो गुस्से में भर कर they were full of the anger and they came out from the assembly hall. वो उस assembly hall से बाहर निकल आए because their demand was not fulfilled. They were having only one demand कि each person should have give the one vote कि हर एक व्यक्ति को एक vote देना है. But this demand was not fulfilled by the assembly general state assembly जो हमारे state के generals आए थे and Louis 16 था. They were not fulfilled the demand. That's why they have refused the meeting and they came back from that Versailles hall. वो उस हॉल से बाहर आ गए. तो it's all for today. You have to read these all three paragraphs and write the notes and read carefully. Thank you.